या अल्लाह, वक्त का भरोसा नहीं कब मौत आ जाए, लेकिन मरने से पहले अपने घर की जियारत करवा दे, हज या उम्रा की सआदत नसीब में लिख दे। या अल्लाह, न जाने कितने जनाजे तेरा घर देखने की हसरत लिए रखसत हो गए, मुझे वो खुश नसीब बना दे जो तेरी दहलीज तक पहुंचे। या अल्लाह, न जाने कब सांस थम जाए, मगर मरने से पहले तेरी हुर्मत वाले घर की एक झलक दिखा दे। या अल्लाह, नसीबों में कुछ हो ना हो, लेकिन एक बार खाना काबा के सामने खड़े होकर रोना नसीब फरमा दे।